રાત્રિ દરમિયાન અલગ અલગ ડ્રાઈવ યોજીને કામગીરી હાથ ધરી છે તો બીજી તરફ ખાસ નશીલા પદાર્થોનું સેવન કરતા તેમજ નશીલા પદાર્થોનું વેચાણ કરતા ઈસમો સામે કાર્યવાહી કરવામાં આવી છે ત્યારે ત્રણ ઓક્ટોબર બે રોજ

तो इस सूचना के ऊपर अपना उदना मकदला रोड पे नवजीवन सर्कल के पास में गाड़ी को ट्रैक किया गया और जब गाड़ी की तलाशी ली गई तो उसमें तीन पॉइंट ग्यारह ग्राम एमडी ड्रग्स मिला जिसकी कीमत इकतीस हज़ार एक सौ रुपये जितनी है इसके अलावा उसमें दो लाख सोलह हज़ार रुपये रोकड़ और एक इलेक्ट्रॉनिक छोटा कांटा जो सोनी जो सोने की दुकान वाले हैं वो सोना चांदी का वजन करने के लिए काम में लेते हैं वैसा एक छोटा वाला इलेक्ट्रॉनिक कांटा मिला तो बाद में जो व्यक्ति अंदर था गाड़ी में वो विशाल प्रकाश चंद्र शाह है ये रांदेड़ का रहने वाला है और वहाँ पे एच पी गैस की एजेंसी चलाता है तो इससे पूछताछ की गई तो इसने बताया कि इलेक्ट्रॉनिक कांटा ये कई दिन से ड्रग ले रहा है और जब ये ड्रग खरीदता है तो कई बार इसको ऐसा लगा कि मुझे ड्रग कम दे दिया गया तो उसको वहीं पर ख़रीदने के बाद में ये उसका वेट करता है और इसीलिए उसने वो गाड़ी में छोटा वाला कांटा जो है परमानेंट साथ रखता है बाद में पूछताछ में उसने बताया कि उसने ये ड्रग जो है वो मोहम्मद फारूक इब्राहिम फ्रूट वाला ये खाटकीवाड़ लाल गेट का रहने वाला है उससे ये ड्रग खरीदा था और कंटिन्यू कई दिन से उससे ये ड्रग्स ले रहा है और इस एरिया में आने का रीज़न था कि वो नॉर्मली जो पोस्ट एरिया है वहाँ पर आके डिलीवरी लेता था कि यहाँ की सड़कें खुली होती है इस तरह का उसको माइंड में था कि यहाँ से भागना अगर कुछ हो भी तो यहाँ खुली सड़कें हैं सोडी तो यहाँ से भागना आसान होता है इसलिए वो यहाँ के डिलीवरी रहता था और रांधे का रहने वाला है और बाद में मोहम्मद फारूक से पूछताछ की गई तो उसने बताया कि वो मुंबई से कोई नाइजीरियन से कंटिन्यू ड्रग खरीद रहा है कई दिन से और यहाँ पे कुछ कुछ जो ग्राहक हैं उनको बेच रहा है और उसका इंट्रोगेशन अभी चालू है और विशाल के ऊपर कोई भी गुनाह नहीं है और फारूक मोहम्मद फारूक जो है उसकी गुनाई हिस्ट्री और उसका फर्दर इन्वेस्टिगेशन अभी चल रहा है કોવિડ ટૂંકા સમયમાં માતૃભૂમિ ન્યૂઝ ઓટીટી પ્લેટફોર્મ અને મેગા સિટીમાં કેબલ નેટવર્ક સાથે જોડાઈ જશે તો જોતા રહો માતૃભૂમિ ન્યૂઝ